मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय के 28वें दीक्षांत समारोह में आप सबका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन। कोविड-19 जनित विषम परिस्थितियों को दृष्टिगत रखते हुए इस वर्ष यह समारोह ऑनलाइन एवं ऑफलाइन रूप से आयोजित किया जा रहा है। सभी उपस्थित सदस्यों से सविनय अनुरोध है कि वह भारत सरकार द्वारा प्रदत्त कोविड-19 के नियमों का यथावत पालन करें, अपने चेहरे पर से मास्क ना उतारें तथा फिजिकल डिस्टेंसिंग का पूरा पूरा ध्यान रखें। कार्यक्रम की सफलता हेतु आप सभी का सहयोग अपेक्षित है। आज के समारोह का दीक्षांत उद्बोधन दीक्षांत अतिथि डॉक्टर सुधीर कुमार मिश्रा, विशिष्ट वैज्ञानिक एवं प्रबंध निदेशक ब्रह्मोस DRDO रक्षा मंत्रालय द्वारा किया जाएगा। आज के समारोह के लिए विशेष रूप से भारत में रक्षा अनुसंधान एवं तकनीकी विकास पर एक लघु चित्र तैयार किया गया है, जिसे यहाँ प्रस्तुत किया जा रहा है। In the near future, those who understand the value of time will rule over those who trivialize time. The coat rightly befits the modern warfare arena, where every second counts. The one who initiates a bold move is likely to supersede its opponent. Renowned as the world's best and deadliest supersonic cruise missile, BrahMos can be fired from land, sea and air. With impeccable precision and lethality, the versatile itself as a major force multiplier for the Indian armed forces in modern day battlefield. With multi-role, multi-target and multi-platform launch capabilities, BrahMos, named after the mighty Brahmaputra River in India and the graceful Moskva River in Russia, is the world's fastest cruise missile with a top flying speed of about 3,400 kilometers per hour, literally faster than a bullet. The powerful BrahMos precisely hits a target with huge kinetic energy, which can rupture warships into half and reduce ground targets to smithereens. After a series of flight tests of the advanced air-launched BrahMos from Sukhoi 30 NKI platform, India became the first country in the world to have integrated and tested such a long-range supersonic cruise missile from a fighter aircraft. India is the first country to integrate long-range supersonic cruise missile onto any fighter aircraft. The Indian Air Force became the first air force in the world to have successfully fired an air-launched 2.8 Mach surface attack missile of this caliber. Su-30 with BrahMos is the strongest maritime combination that we have in terms of weapon capability. The formidable BrahMos, integrated with land, sea and air platforms, is a war-winning combination which can send shivers down the enemy's spine by neutralizing any target at sea or on ground with pinpoint accuracy by day or night and in all weather conditions in the shortest possible time. The advantage is when the enemy is hidden behind the mountains, then BrahMos can go and attack in the steep dive mode. So we don't leave any place for anyone to hide. A major milestone was achieved by the Indian Army as part of capability enhancement endeavor when an advanced variant of the BrahMos weapon system
flying at supersonic speed of 2.8 Mach, precisely hit targets located at standoff ranges with near vertical steep dive capability, meeting its mission parameters completely. Su-30 MDI aircraft, it is armed with the BrahMos missile. It can dominate the seas, provide very close and integrated support to the Indian Navy. At the same time, it can also provide support to the land forces. The BrahMos weapon system has also validated its salvo launch capability after being successfully launched from an Indian Navy warship against different targets. The weapon has also been tested successfully from an underwater platform, thereby validating its capability to be fitted on Indian Navy submarines. Thus, India has completed its tactical cruise missile triad to acquire the invincible capability of launching a formidable supersonic cruise missile from land, sea, subsea, and air. The powerful missile has emboldened the Indian armed forces to penetrate deep inside the enemy territory and deliver a deadly blow to their vital installations from standoff ranges. Such a modern military technological feat has been achieved by the amalgamation of various public and private sector industries, which forms the BrahMos Industry Consortium. The legacy of the BrahMos system involves the vibrant synergy and coordination among a large number of agencies for the production and its final integration at Hyderabad and Nagpur facilities in India, after which the weapon system is delivered to the user as per scheduled deliveries. Today, more than 200 business partner industries and more than 20,000 individuals are employed either directly or indirectly. Such capability, it calls for a very, very extreme engineering. You need to have excellent materials, excellent guidance system, and pinpoint accuracy. Because of this state-of-the-art defense joint venture program, the mine-to-market approach of BrahMos JV has achieved remarkable success in providing complete solution under one roof to the armed forces. Apart from design, development, production, deliveries, training and documentation, the JV provides custom-made handling and testing solutions, lifetime maintenance support, continuous capability upgrade and life extension. The BrahMos joint venture between India and Russia was started with a capital of $300 million, and the business has now grown exponentially to the tune of $4.5 billion. The highly successful joint venture has become an ideal role model for others to follow. Today, the joint venture BrahMos is considered as one of the most outstanding ventures in the defense arena between any two countries. BrahMos stands tall as the flag bearer under the ambitious Make in India program of Government of India, where indigenization has grown up to 65% for missiles and 100% for ground systems. The unparalleled speed, precision, power, and range of BrahMos has made it the most sought-after weapon system by many friendly nations, as defense exports have become a prerogative for the government. A possible decision to export BrahMos would make India a weapon exporting nation in the world. Jai Hind. बहुत धन्यवाद। आप सभी के समक्ष एक और लघु चित्र प्रस्तुत है, जिसमें मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय की इस वर्ष की मुख्य उपलब्धियों का उल्लेख है। कृपया वीडियो प्ले करें। अरावली की सुरम्य वादियों में हजारों साल से मनुष्य सभ्यता की उपस्थिति है। यहाँ की संस्कृति शौर्य गाथाओं की शिरोमणि है। सभ्यता के उदय के साथ ही ज्ञान के प्रकाश की नित्य आराधना का व्रत लिए यहाँ का हर मनुष्य अपनी सादगी के लिए प्रसिद्ध है। राजस्थान प्रदेश के दक्षिण में स्थित उदयपुर की गिनती विश्व के सबसे खूबसूरत नगरों में होती है। यह नगर अपने गौरवशाली इतिहास के साथ आधुनिकता का सहयात्री है। इस पुण्य और प्रतापी धरा पर वर्ष 1962 में उदयपुर विश्वविद्यालय की स्थापना हुई।
राजस्थान के यशस्वी मुख्यमंत्री श्री मोहनलाल सुखाड़िया की स्मृति में इसे वर्ष 1982 में मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय नाम दिया गया। नैक में अव्वल दर्जा और NIRF में श्रेष्ठ रैंकिंग ने इस विश्वविद्यालय को प्रदेश में ही नहीं राष्ट्रीय स्तर पर अलग पहचान दिलाई है। कुलपति प्रोफेसर अमेरिका सिंह के नेतृत्व में यह संस्थान, यह विश्वविद्यालय मनुष्य जीवन के उच्च आदर्शों का मूर्तिमान रूप है। मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय को हम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ले जाना चाहते हैं और इस दिशा में हम लोग बहुत महत्वपूर्ण कार्य कर रहे हैं। कई फैकल्टी प्रारंभ कर दिए हैं, नवाचार हो रहे हैं, हम देश विदेश के कई विश्वविद्यालय से MOU साइन कर रहे हैं और आप सभी लोगों के सहयोग मिला तो हम शीघ्र ही इस विश्वविद्यालय को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ले जाने में सक्षम होंगे। कोविड की चुनौतियों और लॉकडाउन के कठिन हालात के बीच विश्वविद्यालय ने परीक्षा परिणाम और प्रवेश के सभी लक्ष्य तय समय में हासिल किए और करीब 4 लाख अभिभावकों की आशा का केंद्र बनकर उभरा। डिजिटल माध्यम से कक्षाओं का नियमित संचालन किया जा रहा है। प्रोफेसर अमेरिका सिंह के अनुसार यह समय विद्यार्थियों के संकल्प और शिक्षकों के कौशल का इम्तिहान है और दोनों की साझेदारी नए उत्साह का संचार करती है। आपने विकट स्थितियों में संकाय सदस्यों को लगातार प्रोत्साहित किया और अनेक कदम उठाए और प्रभावी निर्णयों को लागू किया, जिनमें फैकल्टी ऑफ इंजीनियरिंग, मिलिट्री साइंस, आनंदम कोर्स, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए एक ह्यूमनॉइड रोबोट, सारथी प्रोजेक्ट, आदिवासी मिलाप आदि प्रमुख हैं। विश्वविद्यालय ने न्यू एजुकेशन पॉलिसी पर एक ही दिन में 155 और आनंदम दिवस पर एक ही दिन में 171 वेबिनार की और नेशनल अकेडमिक डिपॉजिटरी पर 2 लाख डिग्री अपलोड कर रिकॉर्ड। पृथ्वी विज्ञान संकाय ने इंटरनेशनल वर्चुअल कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया। इनमें 35 देशों के 750 प्रतिभागी शामिल हुए। इस अवसर पर महामहिम राज्यपाल और विश्वविद्यालय के कुल अधिपति श्री कलराज मिश्र ने पर्यावरण संरक्षण के प्रति सजग रहने का आह्वान किया है। 8 संकाय और 31 विभागों ने युवाओं के सुनहरे भविष्य के प्रतिबद्ध शिल्पकार 200 से अधिक संकाय सदस्य आपसे निरंतर प्रेरणा ले रहे हैं और रोजगार परक पाठ्यक्रम के साथ गुणवत्तापूर्ण शिक्षण प्रशिक्षण के लिए गतिशील है। डिजिटल माध्यम पर विश्वविद्यालय की सक्रियता लगातार बनी हुई है। पोस्ट कोविड वर्ल्ड के लिए कुलपति प्रोफेसर अमेरिका सिंह पूरी तरह से तैयार है। औद्योगिक संस्थानों, प्रमुख बहुराष्ट्रीय कंपनियों के साथ तकनीक और अनुसंधान की भागीदारी के लिए अनेक MOU किए गए हैं। इसी सत्र से कॉरपोरेट ट्रेनिंग सेंटर एवं ऑनलाइन परीक्षा केंद्र शुरू किया जाएगा। सीमेंट तकनीक में 6 महीने का डिप्लोमा कोर्स शुरू किया जाएगा। यह नई शिक्षा नीति के तहत कौशल आधारित पाठ्यक्रम की मिसाल है। कनाडा में स्थित विश्व के प्रमुख संस्थान कैलगरी विश्वविद्यालय से अकादमिक साझेदारी के करार की प्रक्रिया अपने परवान पर है। CSIR, CBRI, NBRI, CIMAP और ITRC जैसे शोध संस्थानों से MOU अपने अंतिम चरण में है। इसके साथ ही GGTU और ब्रह्म कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय से शैक्षणिक आदान प्रदान के लिए MOU किया गया है। विश्वविद्यालय में अनेकों भवनों और आधारभूत संरचना के निर्माण और विकास का कार्य प्रगति पर है। इनमें संविधान पार्क, विश्वविद्यालय का भव्य प्रवेश द्वार, शोधार्थियों के लिए 150 कमरों का आवासीय भवन और शिक्षा संकाय के भवन इनमें प्रमुख हैं। समावेशी विकास को महत्व देने वाले प्रोफेसर अमेरिका सिंह की एकेडमिक लीडरशिप
संस्थानों के बेहतर उपयोग का रोड मैप प्रस्तुत करती है। महामहिम राज्यपाल और विश्वविद्यालय के कुलाधिपति श्री कलराज मिश्र के निर्देश पर वो लिए गए गांव धार में अनेकों गतिविधियों का संचालन किया जा रहा है। कोविड की चुनौतियों के बीच आवश्यक सामग्री के वितरण का कार्य प्रमुखता से किया गया, जो कठिन समय में गाँव वासियों को संबल प्रदान करता है। वर्ष 2021 में विश्वविद्यालय अपनी स्थापना के 60वें वर्ष में प्रवेश करेगा। इस ऐतिहासिक पल के अवसर पर वर्ष भर उत्सव और आयोजनों का सिलसिला शुरू किया जाएगा। प्रोफेसर अमेरिका सिंह के नेतृत्व में विश्वविद्यालय अपने संकल्प के प्रति आशावान है और इस उम्मीद से भरा है कि साल दर साल अकादमिक उन्नयन और शैक्षणिक प्रतिनिधित्व में नए कीर्तिमान स्थापित करेगा। मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय के 28वें दीक्षांत समारोह में आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन। अकादमिक शोभा यात्रा सभागार में प्रवेश कर रही है। सदन में उपस्थित सभी से अनुरोध है कि वे अपने स्थान पर खड़े होने का कष्ट करें। कृपया अपने स्थान पर खड़े रहें व सहयोग करें। Thank you.
सदन में उपस्थित सभी से अनुरोध है कि कृपया अपने स्थान पर खड़े रहें। माननीय कुलाधिपति महोदय एवं विशिष्ट अतिथियों का विश्वविद्यालय परिवार हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता है। सदन में उपस्थित सभी से अनुरोध है कि वे राष्ट्रगान के सम्मान में अपने स्थान पर खड़े रहें। मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय उदयपुर के 28वें दीक्षांत समारोह में आए हुए सभी व्यक्तियों का राजभवन राजस्थान जयपुर में हार्दिक स्वागत है। माननीय राज्यपाल महोदय इस दीक्षांत समारोह में सम्मिलित हो रहे हैं। उनके सम्मिलित होने के उपरांत मिनटवार कार्यक्रम किस प्रकार से निर्धारित किया गया है तद अनुसार कार्रवाई की जाए। उच्छल जलधि तरंगा तव शुभ नामे जागे तव शुभ आशीष मागे गाहे तव जय गाथा जन गण मंगल दायक जय हे भारत भाग्य विधाता जय हे जय हे जय हे कृपया विश्वविद्यालय कुलगीत हेतु सभी अपने स्थान पर खड़े रहें तथा कुलगीत की समाप्ति पर तालियां ना बजाएं। श्री ज्ञान विज्ञान कर्म संगम को पोति नमन सत्यं शिवं सुंदरं प्रतिमा कल्याणी विद्वयामि प्रत्यम्बितं उपनिषदोऽपि वाणी यः प्रतापति धर्मभूमिति भाग्ये काचन सन्मनम् माननीय कुलाधिपति महोदय से निवेदन है
कि वे भारतीय संविधान की उद्देशिका एवं मौलिक कर्तव्यों का वाचन करने की कृपा करें तथा सदन में उपस्थित सभी खड़े होकर मंच का अनुसरण करें। हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक आर्थिक और राजनीतिक न्याय विचार अभिव्यक्ति विश्वास धर्म और उपासना की स्वतंत्रता प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त कराने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर 1949 ईस्वी मिति मार्गशीर्ष शुक्ल सप्तमी संवत 2006 विक्रमी को एतद् द्वारा इस संविधान को अंगीकृत अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। मूल कर्तव्य अनुच्छेद 51 का मूल कर्तव्य भारत के प्रत्येक नागरिक का यह कर्तव्य होगा कि वह संविधान का पालन करे और उसके आदर्शों संस्थाओं राष्ट्र और राष्ट्रधान का आदर करे। तो स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को हृदय में सजोए रखे और उनका पालन करे। 3 भारत की प्रभुता एकता और अखंडता की रक्षा करे और उसे अक्षुण रखे। 4 देश की रक्षा करे और आह्वान किए जाने पर राष्ट्र की सेवा करे। 5 भारत के सभी लोगों में समरसता और समान भ्रातृत्व की भावना का निर्माण करे जो धर्म भाषा और प्रदेश या वर्ग पर आधारित सभी भेदभाव से परे हो। ऐसी प्रथाओं का त्याग करे जो स्त्रियों के सम्मान के विरुद्ध में। 6 हमारी सामाजिक संस्कृति की गौरवशाली परंपरा का महत्व समझे और उसका परिरक्षण करे। 7 प्राकृतिक पर्यावरण की जिसके अंतर्गत वन झील नदी और वन्य जीव हैं रक्षा करे और उसका संवर्धन करे तथा प्राणी मात्र के प्रति दया भाव रखे। 8 वैज्ञानिक दृष्टिकोण मानववाद और ज्ञानार्जन तथा सुधार की भावना का विकास करे। 9 सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखे और हिंसा से दूर रहे। 10 व्यक्तिगत और सामूहिक गतिविधियों के सभी क्षेत्रों में उत्कर्ष की ओर बढ़ने का सतत प्रयास करे जिससे राष्ट्र निरंतर बढ़ते हुए प्रयत्न और उपलब्धि की नई ऊंचाइयों को छू ले। 11 जो माता पिता या संरक्षक हो वह 6 से 14 वर्ष के बीच की आय के यथास्थिति अपने बच्चे अथवा प्रतिपाल को शिक्षा प्राप्त करने के अवसर प्रदान करेगा। धन्यवाद। धन्यवाद। कृपया अपना स्थान ग्रहण करें। मैं विश्वविद्यालय के कुल सचिव श्री सुरेश कुमार जैन से अनुरोध करती हूं कि वे आगे के कार्यक्रम का संचालन करें। कुलपति महोदय प्रोफेसर अमेरिका सिंह से निवेदन है कि वे माननीय कुलाधिपति महोदय से दीक्षांत समारोह के शुभारंभ करने का अनुरोध करें। माननीय राज्यपाल एवं कुलाधिपति महोदय, दीक्षांत समारोह के विशिष्ट अतिथि माननीय उच्च शिक्षा मंत्री जी को अचानक आवश्यक एवं निजी कार्य से
सुदूर ग्रामीण क्षेत्र में जाना पड़ गया है। प्रापन नेटवर्क के अभाव में उनका लाइव जुड़ पाना कठिन हो रहा है। इसके लिए माननीय मंत्री जी की ओर से हम क्षमा याचना करते हैं। मंत्री जी का जो उद्बोधन हमें प्राप्त हुआ है उसे यहाँ वितरित किया जा चुका है। माननीय कुलाधिपति महोदय से अनुरोध है कि वे विश्वविद्यालय के 28वें दीक्षांत समारोह के शुभारंभ की घोषणा करें तथा प्रतिवेदन प्रस्तुत करने की अनुमति प्रदान करें। मैं 28वें दीक्षांत समारोह के शुभारंभ की घोषणा करता हूं एवं प्रतिवेदन प्रस्तुत करने की अनुमति देता हूं। माननीय कुलाधिपति महोदय की अनुमति से अपना प्रतिवेदन प्रस्तुत करता हूं। माननीय राज्यपाल राजस्थान एवं कुलाधिपति मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय परम आदरणीय कलराज मिश्र जी, राजस्थान सरकार के यशस्वी उच्च शिक्षा मंत्री श्री भंवर सिंह जी भाटी, विशिष्ट वैज्ञानिक एवं महानिदेशक ब्रह्मोस, रक्षा अनुसंधान और विकास संस्थान रक्षा मंत्रालय भारत सरकार आदरणीय डॉक्टर सुधीर कुमार मिश्रा जी, विश्वविद्यालय प्रबंध मंडल एवं अकादमी परिषद के सदस्यगण, अतिथिगण, संकाय सदस्य, विश्वविद्यालय के कुल सचिव, शिक्षणेतर कर्मचारीगण, उपस्थित शिक्षाविद, गणमान्य नागरिक बंधुओं, छात्र संघ पदाधिकारियों, एलमुनी, मीडियाकर्मी बंधुओं, प्रिय विद्यार्थीगण एवं अभिभावकगण, आप सभी का विश्वविद्यालय 28वें दीक्षांत समारोह में हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। दीक्षांत समारोह हमारे विश्वविद्यालय का सर्वाधिक गौरवपूर्ण अवसर है। यह हमारी वर्तमान स्थिति का मूल्यांकन और भविष्य के लिए मार्ग और संभावनाएं उपलब्ध कराता है। शिक्षकों और विद्यार्थियों के जीवन में यह एक स्वर्णिम क्षण है जो उन्हें अपने सीखे हुए ज्ञान को लोकार्पित करने के लिए संकल्पित और प्रेरित करता है। मैं आशा करता हूं कि आज उपाधि प्राप्त करने वाले दीक्षार्थी छात्र छात्राएं अपने व्यवहारिक जीवन में कुशलता और दक्षता के साथ आत्मकल्याण और लोक कल्याण के मार्ग पर आगे बढ़ेंगे। उपाधि प्राप्त करने वाले दीक्षार्थी छात्र छात्राओं को मैं यही कहना चाहता हूं कि जीवन में सबसे महान धर्म शिक्षा धर्म है। अपनी आत्मा के प्रति सच्चा बनना कोई भी कठिनाई क्यों न हो, अगर हम सचमुच शांत रहें तो समाधान मिल जाएगा। इसलिए जब कभी कोई बाधा आए तो शांत हो जाना और अपने अंतःकरण में झांकना, समाधान अवश्य मिलेगा। आज डिग्री प्राप्त करने के बाद आप साधारण नागरिक से देश के विशिष्ट नागरिक बन गए हैं, इसलिए राष्ट्र का आपसे अपेक्षा रखना स्वाभाविक है। और मैं आशा करता हूं कि भविष्य में इस विश्वविद्यालय की पहचान आपके राष्ट्र निर्माण में महत्वपूर्ण योगदान से होगी। आप सभी महान विभूतियों की उपस्थिति में आपके समक्ष मुझे यह प्रस्तुत करते हुए हार्दिक प्रसन्नता है कि यह विश्वविद्यालय स्वर्गीय श्री मोहनलाल सुखाड़िया के आदर्शों पर आधारित है। हमारा विश्वविद्यालय दक्षिणी राजस्थान की इस सर्वभूमि पर उच्च शिक्षा के योजनाबद्ध विकास और विस्तार के नए आयाम स्थापित कर रहा है। विश्वविद्यालय अपने उद्देश्यों के अनुसार शिक्षा में शोध के लिए अपनी राष्ट्रीय पहचान बनाने की दिशा में तीव्रता से अग्रसर है। मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय को यूजीसी द्वारा चुने हुए 1000 विश्वविद्यालयों में NIRF रैंकिंग लिस्ट में 178 स्थान प्राप्त हुआ है। हमने नई शिक्षा नीति के अनुसार विश्वविद्यालयों को अग्रणी पक्ष में स्थापित करने के लिए दृढ़ संकल्प के साथ नए प्रयोग किए हैं। विश्वविद्यालय द्वारा देश के उच्च कोटि के 100 संस्थाओं और तकनीक क्षेत्र में विशिष्ट कंपनियों के साथ MOU किए गए उच्च स्तरीय ट्रेनिंग सेंटर की स्थापना की जा रही है। इंटरडिसिप्लिनरी रिसर्च को बढ़ावा देने के साथ हम स्थानीय कला कौशल एवं स्थानीय भाषाओं में प्रशिक्षण को प्रोत्साहित कर रहे हैं।
विश्वविद्यालय सूचना तकनीकी के अधिकतम सहयोग से अध्ययन मूल्यांकन आदि कार्य करते हुए विद्यार्थी को लाभान्वित कर रहे हैं। कोविड-19 महामारी ने हमारे सामने जो चुनौतियां रखी उनका सामना करते हुए हम सूचना तकनीक के सहयोग से ऑनलाइन कक्षाएं आयोजित कर रहे हैं। शिक्षण के साथ ही परीक्षाओं के आयोजन और परिणाम घोषित करने में भी हमने समुचित प्रयास किए हैं। आपको यह जानकर खुशी होगी कि कोविड महामारी से उत्पन्न विषम परिस्थितियों में 1,80,000 छात्रों का परीक्षा परिणाम लगभग घोषित कर दिया गया है। हमने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का प्रयोग करने में भी महत्वपूर्ण पहल की है। तकनीकी के प्रयोग को सहज बनाने के लिए विश्वविद्यालय ने ह्यूमैनॉइड रोबोट खरीदने का भी निर्णय लिया है और कंप्यूटर साइंस विभाग द्वारा रोजगार परक ट्रेनिंग के लिए एपल इंडिया के सहयोग से एपल सर्टिफाइड ट्रेनिंग सेंटर की स्थापना की गई है। विश्वविद्यालय द्वारा महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण शिक्षा परिषद भारत सरकार के सहयोग से नई राष्ट्रीय नीति के विभिन्न पहलुओं पर विश्वविद्यालय के संगठन और संबद्ध महाविद्यालयों द्वारा एक ही दिन में 155 वेबिनार के माध्यम से इसके सफल क्रियान्वयन के लिए आयोजन किए गए, जो नई शिक्षा नीति की दृष्टि से एक राष्ट्रीय कृतमाना है। नई शिक्षा नीति के लक्ष्य और उद्देश्य प्राप्त करने के लिए स्कूल ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी, आर्किटेक्चर, फैकल्टी ऑफ विजुअल आर्ट्स की स्थापना का संकल्प लिया गया है, जो शीघ्र ही मूर्त रूप लेने वाला है। विश्वविद्यालय ने फॉरेंसिक एंड मिलिट्री साइंस जैसा महत्वपूर्ण विषय शुरू करने का निर्णय लिया है, जो हमारे रक्षा क्षेत्र से जुड़े वैज्ञानिक अध्ययन में विद्यार्थियों को अवसर प्रदान करेगा। युवाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए नेशनल स्किल क्वालिफिकेशन फ्रेमवर्क के अंतर्गत मास्टर ऑफ वोकेशन इन अकाउंटिंग का रोजगार परक पाठ्यक्रम प्रारंभ किया गया है। साथ ही सेंटर ऑफ एक्सीलेंस व एडमिनिस्ट्रेटिव एंड कॉर्पोरेट ट्रेनिंग सेंटर की स्थापना की जा रही है। विश्वविद्यालय में जियो स्पेशियल स्किल डेवलपमेंट सेंटर और उद्यमिता केंद्र की स्थापना की गई है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भूगोल विभाग द्वारा 55 देशों के सहयोग से 3 दिवसीय सेमिनार का आयोजन किया जा चुका है। महोदय की प्रेरणा से विश्वविद्यालय ने संविधान पार्क निर्माण का संकल्प लिया तथा 26 नवंबर 2020 को महामहिम के कर कमलों से उसका शिलान्यास किया गया। मुझे अवगत कराते हुए बड़े हर्ष का अनुभव हो रहा है कि राज्य सरकार के निर्देशानुसार हमने इसी वर्ष से छात्रों के नैतिक और चारित्रिक विकास के लिए और उसमें सतत आनंद भाव की प्रतिष्ठा के लिए सभी संकाय और विषयों में आनंदम का पाठ्यक्रम लागू कर दिया है। इसके लिए हमने सभी संगठक और संबंध महाविद्यालयों के साथ मिलकर कार्यशाला प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित किए तथा 7 दिसंबर को हमने व्यापक स्तर पर आनंदम दिवस का आयोजन किया, जिसमें सहयोगी संगठनों के साथ 171 संस्थाओं ने सहभागिता की, जो एक राष्ट्रीय कीर्तिमान रहा। नई शिक्षा नीति के प्रावधानों के अनुसार विश्वविद्यालय में CBCS लागू कर दिया गया है। विश्वविद्यालय ने नाट में अब तक लगभग 2,00,000 उपाधियों को अपलोड कर एक कीर्तिमान स्थापित किया है। हमने जनजाति समाज का विश्वविद्यालय के साथ सुचार और समुचित समन्वय स्थापित करने के लिए आदिवासी मिलाप योजना प्रारंभ की है, जिसके माध्यम से हम आदिवासी जनजाति समाज के लिए प्रत्येक माह कार्यक्रमों का आयोजन एवं क्रियान्वयन कर रहे हैं। विश्वविद्यालय ने अपने अकादमिक विस्तार को राष्ट्रीय पहचान देते हुए भारत के सीमावर्ती 9 राज्यों के साथ पारस्परिक सहमत बनाई है, जिसमें उत्तर पूर्व राज्यों के 27 आदिवासी छात्रों को मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय द्वारा PhD शोध उपाध के लिए समस्त अपेक्षित सुविधाएं उपलब्ध कराने का निर्णय लिया गया है। हमारे कंप्यूटर विभाग के डॉक्टर अविनाश पवार ने सुदूर जनजाति क्षेत्रों में सूचना तकनीकी की विकास प्रशिक्षण के लिए RUSA 2 के अंतर्गत एक मोबाइल लेबोरेटरी की भी स्थापना कर रहे हैं, जो स्थानीय कला प्रोडक्ट को प्रोत्साहित करेगा। इससे नई शिक्षा नीति के लक्ष्यों को प्राप्त करने की दिशा में एक
विशिष्ट पहचान होगी। एमएचआरडी द्वारा स्क्रीनिंग के बाद विश्वविद्यालय द्वारा अनुसंधान एवं नवाचार परियोजना के अंतर्गत भेजे हुए 72 में से 56 प्रोजेक्ट को मंजूरी दे दी गई है। विश्वविद्यालय के शिक्षकों, कर्मचारियों एवं विद्यार्थियों तथा पूर्व छात्रों को उनके अकादमिक योगदान तथा समर्पित सेवाओं के लिए प्रतिवर्ष पुरस्कार सहित सम्मानित किए जाने की योजना प्रारंभ की गई है। हमारे उच्च शिक्षा शैक्षणिक नवाचारों से शिक्षकों को निरंतर अपडेट रखने के लिए यूजीसी के सहयोग से एकेडमिक स्टाफ कॉलेज एचआरडीसी की स्थापना का भी निर्णय लिया गया है। मैं आशा करता हूँ कि संपूर्ण प्रदेश और देश के लिए अपनी सेवाएं प्रस्तुत करेगा। इस विद्यालय में हमारे विद्वान शिक्षकों ने ज्ञान के क्षेत्र में अपना उल्लेखनीय योगदान देकर विभिन्न सम्मान और पुरस्कार अर्जित किए हैं। इस वर्ष हमारे विश्वविद्यालय के संस्कृत विभाग के आचार्य प्रोफेसर नीरज शर्मा को वैदिक संस्कृत संरक्षण में योगदान के लिए महाराणा मेवाड़ फाउंडेशन के प्रतिष्ठित महर्षहारित रास अलंकार से सम्मानित किया गया। पत्रकारिता विभाग के डॉक्टर कुंजन आचार्य को पत्रकारिता के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए प्रसिद्ध माड़ अलंकार से सम्मानित किया गया। प्रोफेसर हनुमान प्रसाद को आईसीए के अधिवेशन में बेस्ट बिजनेस एकेडमिक अवार्ड तथा हमारे बनोत साहब के सहचार डॉक्टर विनीत सोनी को हैदराबाद अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में आउटस्टैंडिंग साइंटिस्ट का अवार्ड मिला। व्यावसायिक प्रशासन की आचार्य डॉक्टर राजेश्वरी नरेंद्र को राष्ट्रीय अवार्ड प्राप्त हुआ है। हमारे विश्वविद्यालय के उत्साही और मेहनती खिलाड़ियों ने राष्ट्रीय स्तर पर उल्लेखनीय प्रदर्शन किए हैं। संसाधनों के विस्तार से विद्यार्थियों और शिक्षकों को भी विकास के नए अवसर प्राप्त होते हैं। विश्वविद्यालय में रूसा और स्थानीय नीति के सहयोग से लगभग 418 लाख रुपए की लागत से अनेक महत्वपूर्ण निर्माण कार्य इसी वर्ष लोकार्पित हुए हैं व शीघ्र ही कई अन्य निर्माण कार्य पूरे होने की स्थिति में है। विश्वविद्यालय के पश्चिम दिशा में एक भव्य प्रवेश द्वार का भी निर्माण कराने जा रहे हैं, जिसकी छात्रों द्वारा लंबे समय से मांग की जा रही थी। विश्वविद्यालय को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहचान दिलाने हेतु विश्वविद्यालय निरंतर प्रयास कर रहा है। इसके लिए कुछ विदेशी विश्वविद्यालयों के साथ छात्रों तथा शिक्षकों के आदान प्रदान हेतु एमओयू हमारा आगामी लक्ष्य है। हमारा विश्वास है कि मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय देश का ऐसा मल्टी फैकल्टी विश्वविद्यालय होगा जहां उत्कृष्ट वैज्ञानिक विकास के साथ सामाजिक मानवीय संवेदनाओं के अध्ययन, अनुशीलन और शोध के लिए सभी अपेक्षित सुविधाएं उपलब्ध होंगी। अंत में मैं दीक्षांत समारोह में उपस्थित सभी महानुभावों के प्रति आभार प्रकट करते हुए एक बार आज उपाधि और पदक प्राप्त करने वाले सभी विद्यार्थियों को हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं देते हुए राष्ट्र के स्वर्णिम विकास के निर्माण में आपके अमूल्य योगदान का आह्वान करता हूं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। धन्यवाद कुलपति महोदय। अब मैं विज्ञान संकाय अध्यक्ष से निवेदन करता हूं कि वे विज्ञान संकाय के डॉक्टर ऑफ फिलोसॉफी के डिग्री धारकों को उक्त उपाधि की दीक्षा प्रदान करने हेतु माननीय कुलाधिपति महोदय के सम्मुख ऑनलाइन प्रस्तुत करें। माननीय कुलाधिपति महोदय, मैं प्रोफेसर कनिका शर्मा विज्ञान संकाय अध्यक्ष माननीय के सम्मुख उन स्नातकों में से कतिपय को ऑनलाइन प्रस्तुत करती हूँ जो विज्ञान संकाय में डॉक्टर ऑफ फिलोसफी की उपाधि के योग्य प्रमाणित हुए हैं। मेरी सविनय प्रार्थना है कि माननीय इन स्नातकों को उक्त उपाधि की दीक्षा प्रदान करें। विद्यालय के कुलाधिपति के रूप में मुझमें निहित अधिकार का प्रयोग करते हुए मैं सभी उपस्थित एवं अनुपस्थित अभ्यर्थियों को
इस विश्वविद्यालय के विज्ञान संकाय में डॉक्टर ऑफ फिलोसफी की उपाधि प्रदान करता हूँ और अपेक्षा करता हूँ कि आप अपनी वाणी, जीवनचर्या तथा व्यवहार से सर्वदा अपने को उप उपाधि के योग्य प्रमाणित करें। अजय कुमार शुक्ला, अरुण वैष्णव, खुशबू सालवी, मोहम्मद शाहरुख खान जई, नूतन सालवी, पारस बुनकर, पूजा जोशी, पुल्ल भतला किरण कुमार, राम सिंह बिश्नोई, शालिनी जैन, शरोनी गुप्ता, स्नेहलता मालू, सुनीता परिहार, सुप्रिया दादीच, सुभि मेहता, सुरेश कुमार देव, धन्यवाद। अब मैं वाणिज्य संकाय अध्यक्ष से निवेदन करता हूं कि वे वाणिज्य संकाय के डॉक्टर ऑफ फिलोसॉफी के डिग्री धारकों को उक्त उपाधि की दीक्षा प्रदान करने हेतु माननीय कुलाधिपति महोदय के सम्मुख ऑनलाइन प्रस्तुत करें। माननीय कुलाधिपति महोदय, मैं प्रोफेसर पीके सिंह, वाणिज्य संकाय अध्यक्ष माननीय के सम्मुख उन स्नातकों में से कतिपय को ऑनलाइन प्रस्तुत करता हूं जो वाणिज्य संकाय में डॉक्टर ऑफ फिलॉसफी की उपाधि के योग्य प्रमाणित हुए हैं। मेरी सविनय प्रार्थना है कि माननीय इन स्नातकों को उक्त उपाधि की दीक्षा प्रदान करें। इस विश्वविद्यालय के कुलाधिपति के रूप में मुझमें निहित अधिकार का प्रयोग करते हुए मैं सभी उपस्थित एवं अनुपस्थित अभ्यर्थियों को इस विश्वविद्यालय के वाणिज्य संकाय में डॉक्टर ऑफ फिलोसफी की उपाधि प्रदान करता हूं और अपेक्षा करता हूं कि आप अपनी वाणी, जीवनचर्या तथा व्यवहार से सदा सर्वदा अपने को उक्त उपाधि के योग्य प्रमाणित करें। आशुतोष श्रीवास्तव, लवेश भंडारी, प्रभजोत कौर अरोरा, प्रीति मलानी, रितिका चित्तौड़ा, शीतल राठौड़, सुप्रिया सुराना, धन्यवाद। मैं सामाजिक विज्ञान संकाय अध्यक्ष से निवेदन करता हूं कि वे सामाजिक विज्ञान संकाय के डॉक्टर ऑफ फिलोसफी के डिग्री धारकों को उक्त उपाधि की दीक्षा प्रदान करने हेतु माननीय कुलाधिपति महोदय के सम्मुख ऑनलाइन प्रस्तुत करें। माननीय कुलाधिपति महोदय, मैं प्रोफेसर एस के कटारिया, सामाजिक विज्ञान संकाय अध्यक्ष, माननीय के सम्मुख उन स्नातकों में से कतिपय को ऑनलाइन प्रस्तुत करता हूं जो सामाजिक विज्ञान संकाय में डॉक्टर ऑफ फिलॉसफी की उपाधि के योग्य प्रमाणित हुए हैं। मेरी सविनय प्रार्थना है कि माननीय इन स्नातकों को उक्त उपाधि की दीक्षा प्रदान करें। इस विश्वविद्यालय के कुलाधिपति के रूप में मुझमें निहित अधिकार का प्रयोग करते हुए मैं सभी उपस्थित एवं अनुपस्थित अभ्यर्थियों को इस विश्वविद्यालय के सामाजिक विज्ञान संकाय में डॉक्टर ऑफ फिलोसफी की उपाधि प्रदान करता हूं और अपेक्षा करता हूं कि आप अपनी वाणी, जीवनचर्या तथा व्यवहार से सदा सर्वदा अपने को उक्त उपाधि के योग्य प्रमाणित करें। मीणा, भरत सिंह राव, चेतना रावत, चीनल तलेशरा, गीतिका भंडारी, गौतम लाल मीणा, इंदु सैनी, खुशबू गुजर, मोनिका बोकड़िया, प्रीति आमेटा, प्रियंका देवपुरा, पूर्वी पुरोहित,
रुक्मणी राधा स्वामी, सुदीप कौर, सुशीला सालवी, विनीता परमानी परनामेश्वरी, धन्यवाद। मैं मानविकी संकाय अध्यक्ष से निवेदन करता हूं कि वे मानविकी संकाय के डॉक्टर ऑफ फिलोसफी के डिग्री धारकों को उक्त उपाधि की दीक्षा प्रदान करने हेतु माननीय कुलाधिपति महोदय के सम्मुख ऑनलाइन प्रस्तुत करें। माननीय कुलाधिपति महोदय, मैं प्रोफेसर हेमंत द्विवेदी मानविकी संकाय अध्यक्ष माननीय के सम्मुख उन स्नातकों में से कतिपय को ऑनलाइन प्रस्तुत करता हूं, जो मानविकी संकाय में फिलॉसफी की उपाधि के योग्य प्रमाणित हुए हैं। मेरी सविनय प्रार्थना है कि माननीय इन स्नातकों को उक्त उपाधि की दीक्षा प्रदान करें। इस विश्वविद्यालय के कुलाधिपति के रूप में मुझमें निहित अधिकार का प्रयोग करते हुए मैं सभी उपस्थित एवं अनुपस्थित अभ्यर्थियों को इस विश्वविद्यालय के मानविकी संकाय में डॉक्टर ऑफ फिलोसफी की उपाधि प्रदान करता हूँ और अपेक्षा करता हूँ कि आप अपनी वाणी, जीवनचर्या तथा व्यवहार से सदा सर्वदा अपने को उक्त उपाधि के योग्य प्रमाणित करें। अजय मोची, भावना झाला, घीसाराम चौधरी, हितेश पालीवाल, जयश्री चुंडावत, जीतेंद्र कुमार बारबर, कौशल कुमार परिहार, कुलदीप कुमार शुक्ला, मानक चंद सोनी, मनीष श्रीमाली, मनीषा खत्री, मनोहर सिंह चारण, मीना जैन, मुकेश कुमार मीना, नीलम श्रीमाली, निहारिका राठौर, नितेश कुमार जैन, प्रफुल्ल ताकड़िया, राखी सोनी, रेखा कुमारी खराड़ी, शशि कांता कुमावत, शिवा हैदर, सैयद महजबी अली, तिथि पंड्या, वंदना बुनकर, वनीता वागरेचा और विशाल संगेला। धन्यवाद श्रीमन। अब मैं प्रबंध अध्ययन संकाय अध्यक्ष से निवेदन करता हूं कि वे प्रबंध अध्ययन संकाय के डॉक्टर ऑफ फिलोसफी के डिग्री धारकों को उक्त उपाधि की दीक्षा प्रदान करने हेतु माननीय कुलाधिपति महोदय के सम्मुख ऑनलाइन प्रस्तुत करें। माननीय कुलाधिपति महोदय, मैं प्रोफेसर हनुमान प्रसाद, प्रबंध अध्ययन संकाय अध्यक्ष माननीय के सम्मुख उन स्नातकों में से कतिपय को ऑनलाइन प्रस्तुत करता हूं, जो प्रबंध अध्ययन संकाय में डॉक्टर ऑफ फिलोसफी की उपाधि से के योग्य प्रमाणित हुए हैं। मेरी सविनय प्रार्थना है कि माननीय इन स्नातकों को उक्त उपाधि की दीक्षा प्रदान करें। इस विश्वविद्यालय के कुलाधिपति के रूप में मुझमें निहित अधिकार का प्रयोग करते हुए मैं सभी उपस्थित एवं अनुपस्थित अभ्यर्थियों को इस विश्वविद्यालय के प्रबंध अध्ययन संकाय में डॉक्टर ऑफ फिलोसफी की उपाधि प्रदान करता हूं और अपेक्षा करता हूं कि आप अपनी वाणी, जीवनचर्या तथा व्यवहार से सदा सर्वदा अपने को उक्त उपाधि के योग्य प्रमाणित करें। मत्ता, रेशमा शेख, वत्सला औदिच्य, धन्यवाद श्रीमान। अब मैं विधि संकाय अध्यक्ष से निवेदन करता हूं कि वे विधि संकाय के डॉक्टर ऑफ फिलोसफी के डिग्री धारकों को उक्त उपाधि की दीक्षा प्रदान करने हेतु माननीय कुलाधिपति महोदय के सम्मुख ऑनलाइन प्रस्तुत करें।
माननीय कुलाधिपति महोदय, मैं विधि संकाय अध्यक्ष माननीय के सम्मुख उन स्नातकों में से कतिपय को ऑनलाइन प्रस्तुत करता हूं जो विधि संकाय में डॉक्टर ऑफ फिलोसॉफी की उपाधि के योग्य प्रमाणित हुए हैं। मेरी सविनय प्रार्थना है कि माननीय इन स्नातकों को उक्त उपाधि की दीक्षा प्रदान करें। इस विश्वविद्यालय के कुलाधिपति के रूप में मुझमें निहित अधिकार का प्रयोग करते हुए मैं सभी उपस्थित एवं अनुपस्थित अभ्यर्थियों को इस विश्वविद्यालय के विधि संकाय में डॉक्टर ऑफ फिलोसॉफी की उपाधि प्रदान करता हूं और अपेक्षा करता हूं कि आप अपनी वाणी, जीवनचर्या तथा व्यवहार से सदा सर्वदा अपने को उक्त उपाधि के योग्य प्रमाणित करें। नंदवाना नीरू चौहान, धन्यवाद। मैं पृथ्वी विज्ञान संकाय अध्यक्ष से निवेदन करता हूं कि वे पृथ्वी विज्ञान संकाय के डॉक्टर ऑफ फिलोसॉफी के डिग्री धारकों को उक्त उपाधि की दीक्षा प्रदान करने हेतु माननीय कुलाधिपति महोदय के सम्मुख ऑनलाइन प्रस्तुत करें। माननीय कुलाधिपति महोदय, मैं प्रोफेसर साधना कोठारी पृथ्वी विज्ञान संकाय अध्यक्षा माननीय के सम्मुख उन स्नातकों में से कतिपय को ऑनलाइन प्रस्तुत करती हूं जो पृथ्वी विज्ञान संकाय में डॉक्टर ऑफ फिलोसॉफी की उपाधि के योग्य प्रमाणित हुए हैं। मेरी सविनय प्रार्थना है कि माननीय इन स्नातकों को उक्त उपाधि की दीक्षा प्रदान करें। इस विश्वविद्यालय के कुलाधिपति के रूप में मुझमें निहित अधिकार का प्रयोग करते हुए मैं सभी उपस्थित एवं अनुपस्थित अभ्यर्थियों को इस विश्वविद्यालय के पृथ्वी विज्ञान संकाय में डॉक्टर ऑफ फिलोसफी की उपाधि प्रदान करता हूं और अपेक्षा करता हूं कि आप अपनी वाणी, जीवनचर्या तथा व्यवहार से सदा सर्वदा अपने को उक्त उपाधि के योग्य प्रमाणित करें। हरिओम मीना, रोड सिंह देवरा, सतीश सैनी, धन्यवाद श्रीमन। मैं शिक्षा संकाय अध्यक्ष से निवेदन करता हूं कि वे शिक्षा संकाय के डॉक्टर ऑफ फिलोसॉफी के डिग्री धारकों को उक्त उपाधि की दीक्षा प्रदान करने हेतु माननीय कुलाधिपति महोदय के सम्मुख ऑनलाइन प्रस्तुत करें। माननीय कुलाधिपति महोदय, मैं प्रोफेसर सी आर सुथार शिक्षा संकाय अध्यक्ष माननीय के सम्मुख उन स्नातकों में से कतिपय को ऑनलाइन प्रस्तुत करता हूं जो शिक्षा संकाय में डॉक्टर ऑफ फिलोसफी की उपाधि के योग्य प्रमाणित हुए हैं। मेरी सविनय प्रार्थना है कि माननीय इन स्नातकों को उक्त उपाधि की दीक्षा प्रदान करें। इस विश्वविद्यालय के कुलाधिपति के रूप में मुझे निहित अधिकार का प्रयोग करते हुए मैं सभी उपस्थित एवं अनुपस्थित अभ्यर्थियों को इस विश्वविद्यालय के शिक्षा संकाय में डॉक्टर ऑफ फिलोसॉफी की उपाधि प्रदान करता हूं और अपेक्षा करता हूं कि आप अपनी वाणी, जीवनचर्या तथा व्यवहार से सदा सर्वदा अपने को उक्त उपाधि के योग्य प्रमाणित करें। अभिमन्यु वशिष्ठ, अखिलेश कुमार मीना, चंचल नागदा, देवी सिंह जेतावत, एकता पाटीदार, इंद्रा बल्दवा, जयंत कुमार जोशी, नैना त्रिवेदी, नरेंद्र सिंह जाटव, नटवर तेली,
नवनीत शर्मा, निशा शर्मा, पूर्णिमा नरानिया, रिचा पटियात, रीता खत्री, रितु सिंह महियारिया, संतोष उपाध्याय, वीना शर्मा, विकास गुप्ता। धन्यवाद श्रीमान। अब मैं परीक्षा नियंत्रक से निवेदन करता हूं कि विभिन्न संकायों में प्रथम घोषित किए गए उपाधि स्वर्ण पदक एवं जो विद्यार्थी वर्ष 2019 की परीक्षाओं में प्रथम घोषित किए गए हैं उन्हें स्वर्ण पदक उपाधि एवं प्रमाण पत्र प्रदान करने हेतु माननीय कुलाधिपति महोदय के सम्मुख प्रस्तुत करें। माननीय कुलाधिपति महोदय, मैं डॉक्टर राजेश चंद्र कुमावत, परीक्षा नियंत्रक, विभिन्न संकायों में प्रथम घोषित किए उपाधि धारकों को कुलाधिपति स्वर्ण पदक एवं जो विद्यार्थी वर्ष 2019 की परीक्षाओं में प्रथम घोषित किए गए हैं उन्हें स्वर्ण पदक उपाधि एवं प्रमाण पत्र प्रदान करने हेतु आपसे प्रार्थना करता हूँ। इस विश्वविद्यालय के कुलाधिपति के रूप में मुझमें निहित अधिकार का प्रयोग करते हुए मैं विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर अमेरिका सिंह को यह निर्देश प्रदान करता हूं कि वे विभिन्न संकायों में प्रथम घोषित किए गए उपाधि धारकों को कुलाधिपति स्वर्ण पदक एवं जो विद्यार्थी 2019 की परीक्षाओं में प्रथम घोषित किए गए हैं उन्हें स्वर्ण पदक उपाधि एवं प्रमाण पत्र प्रदान करें। कुलाधिपति स्वर्ण पदक विज्ञान संकाय अलीशा हबीब, विधि संकाय सोनल शर्मा, पृथ्वी विज्ञान संकाय कृतिका गुप्ता, शिक्षा संकाय शिक्षा संकाय खुशबू टांक, सामाजिक विज्ञान संकाय सुनीता सुहालका, विश्वविद्यालय गोल्ड मेडल बीए जया दर्जी, बीए ऑनर्स संस्कृत लिटरेचर सोनाली राठौड़, बीबीए प्रज्ञा शाह, बीसीए नेहा सुराणा,
बिलीप कावेरी जोशी, बी फार्मा आयुषी भटनागर, बीएससी बायोटेक्नोलॉजी श्रुति शिंदे, बीएससी बायोटेक्नोलॉजी काजल जेटवाल, बीवोक राहुल पालीवाल, एलएलएम सोनल शर्मा, एमए ड्राइंग एंड पेंटिंग चिराग कुमावत, एमए ड्राइंग एंड पेंटिंग तरुणा शर्मा, एमए इंग्लिश लिटरेचर धीरज सोलंकी, एमए इंग्लिश लिटरेचर शिवानी शर्मा, एमए ज्योग्राफी प्रियंका नंदवाना, एमए हिंदी लिटरेचर निरुपम कुमार, एमए हिंदी लिटरेचर त्रिना त्रिपाठी, इन्हें प्रोफेसर ललित शंकर पुष्पा देवी शर्मा स्पॉन्सर्ड मेडल व मेमेंटो सर्टिफिकेट भी प्रदान किया जा रहा है। एमए हिस्ट्री करिश्मा रानावत, एमए होम साइंस सुनीता सुवाल का, एमए म्यूजिक मरीषा दीक्षित, एमए म्यूजिक सुरभि मेनारिया, एमए पॉलिटिकल साइंस सुरभि बीकानेरिया,
एमए संस्कृत भरत कुमार, एमए संस्कृत संध्या कुमारी जेमिनी, एमए सोशियोलॉजी प्रांजलि बिजोरीवाल, एमए सोशियोलॉजी मेहनाज पालीवाला, एमए उर्दू अंजुम खान, एमए उर्दू शफीका बानो, एमए योगा खुशबू टांक, एमबीए ई बिजनेस गार्गी बागरा, एमसीए हंसा, एमकॉम एबीएससी तनिषा रमानी, इन्हें डॉक्टर सीबी मेमोरिया स्पॉन्सर्ड मेडल व सर्टिफिकेट भी प्रदान किया जा रहा है। एमकॉम बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन आंशी के शर्मा, इन्हें प्रोफेसर लेट प्रोफेसर विजय श्रीमाली मेमोरियल गोल्ड मेडल तथा डॉक्टर सीबी मेमोरिया स्पॉन्सर्ड मेडल व सर्टिफिकेट भी प्रदान किया जा रहा है। एमकॉम बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन आयुषी जैन, एमकॉम एबीएससी अंशमी बाणावत, एमकॉम बीबीई सुमन पुरोहित, इन्हें डॉक्टर सीबी मेमोरिया स्पॉन्सर्ड मेडल व सर्टिफिकेट भी प्रदान किया जा रहा है। एमएड रक्षा पालीवाल, एमआईबी सृष्टि तलेसरा, इन्हें डॉक्टर सीबी मेमोरिया स्पॉन्सर्ड मेडल व सर्टिफिकेट भी प्रदान किया जा रहा है। एमलिप नवीन छापरवाल, एमएससी मैथमेटिक्स रितु कुमारी लबाना, एमएससी मैथमेटिक्स श्रुति सनाड्य,
एमएससी बायोटेक्नोलॉजी तरुण गुप्ता, एमएससी बॉटनी कृति माहेश्वरी, एमएससी केमिस्ट्री साक्षी जैन, एमएससी एनवायरमेंट साइंस कृतिका गुप्ता, एमएससी इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री शुभ देवपुरा, एमएससी साइकोलॉजी प्रियंका मुलानी, एमएससी जूलॉजी अलीशा हबीब, धन्यवाद श्रीमान। मैं डॉक्टर सुधीर कुमार मिश्रा, विशिष्ट वैज्ञानिक एवं प्रबंध निदेशक ब्रह्मोस डीआरडीओ रक्षा मंत्रालय से निवेदन करता हूं कि वे अपना दीक्षांत भाषण प्रदान करने की कृपा करें। प्रोफेसर मिश्रा का ऑडियो ऑन नहीं है। डॉक्टर सुधीर मिश्रा का ऑडियो ऑन नहीं है। सुधीर मिश्रा सर, आपसे रिक्वेस्ट है, अपना माइक प्लीज अनम्यूट करिए। सर, यू आर रिक्वेस्टेड टू अनम्यूट योर माइक प्लीज। थैंक यू। राजस्थान के महामहिम राज्यपाल और विश्वविद्यालय के कुलाधिपति श्री कलराज मिश्र जी, माननीय उच्च शिक्षा मंत्री जो किन्हीं व्यक्तिगत कारणों से अनुपस्थित हैं, तथा माननीय कुलपति प्रोफेसर अमेरिका सिंह जी, संकाय सदस्य, छात्र छात्राओं, देवियों और सज्जनों, आप सभी को मेरा स्नेह भरा नमस्कार तथा अभिवादन। मेरे लिए यह सौभाग्य की बात है कि आज मुझे आप सभी गणमान्य उपस्थित जनों के बीच इस प्रतिष्ठित विश्वविद्यालय के 28वें दीक्षांत समारोह में शिक्षा और राष्ट्रीय सुरक्षा के अत्यंत महत्वपूर्ण विषय पर संबोधित करने का अवसर प्राप्त हुआ है। शिक्षा और राष्ट्रीय सुरक्षा का यह संवेदनशील विषय ऐसे समय में और भी महत्वपूर्ण हो जाता है जब पूरा विश्व एक अभूतपूर्व और अदृश्य युद्ध जैसी लगने वाली COVID-19 रूपी घातक महामारी का सामना कर रहा है। इस महामारी से न केवल वैश्विक अर्थव्यवस्था ठहर गई है, बल्कि हमारे रोजमर्रा की जिंदगी को भी इसने बुरी तरह प्रभावित किया है। इसने हमारे बीच अनिश्चितता की एक दीवार खड़ी कर दी है। COVID-19 का यह प्रकोप दुनिया के सभी देशों में राष्ट्रीय और जैविक सुरक्षा के लिए दुर्भाग्य बनकर सामने आया है, लेकिन हम आशा करते हैं कि यह महामारी भी एक दिन समाप्त हो जाएगी। लोकतंत्र का संरक्षण करते हुए एक कल्याणकारी राज्य द्वारा राष्ट्रीय एकता, अखंडता, संप्रभुता और राष्ट्रीय सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए
अपने नागरिकों को सुरक्षित जीवन प्रदान करना अति आवश्यक है। यदि हम कुछ दशक पहले की बात करें तो सोवियत संघ के विघटन और दूसरे विश्व युद्ध के विनाशकारी प्रभाव के बाद दुनिया में एक सभ्य समाज की स्थापना हो चुकी थी। विश्व समाज शांतिपूर्ण जीवन व्यतीत कर रहा था, परंतु आशा के विपरीत आतंकवाद और धार्मिक कट्टरवाद ने अपने पांव जमाने शुरू कर दिए, जिससे विश्व शांति पर कहर बरसने लगा। विकसित देशों पर इसका व्यापक प्रभाव पड़ा, लेकिन भारत भी इससे अछूता नहीं रहा। इस धार्मिक कट्टरवाद से उत्पन्न आतंकवाद के तात्कालिक खतरे हैं जो देश में नागरिक अशांति, लोगों में असुरक्षा की भावना और आर्थिक वृद्धि को मंद करने की असीम क्षमता के रूप में सामने आए हैं। इसलिए एक मजबूत राष्ट्रीय सुरक्षा व्यवस्था कायम करना अति आवश्यक है। राष्ट्रीय सुरक्षा में शांतिपूर्ण वातावरण सुनिश्चित करती है ताकि राष्ट्र अपने बहुयामी विकास पर ध्यान केंद्रित कर सकें। हमारे राष्ट्रीय सुरक्षा मानकों को बनाए रखना, उनमें वृद्धि करना और हमारे शत्रु के किसी भी दुस्साहस को रोकने के लिए एक प्रतिरोधी क्षमता को विकसित करना बहुत जरूरी है। भारत एक बहुत ही मजबूत लोकतांत्रिक देश है, जिसमें राजनैतिक व्यवस्था, कार्यपालिका, न्यायपालिका एवं वित्तीय संस्थान कार्यरत हैं, जो अपने दैनंदिन कार्यों को प्रभावी ढंग से संपन्न करने के लिए सॉफ्टवेयर और नेटवर्क पर आधारित डिजिटल कौशल पर पूरी तरह निर्भर हैं। इन सभी परिस्थितियों को साइबर खतरों से रक्षा करने की अत्यंत आवश्यकता है। हमें इन सभी संस्थानों पर होने वाले आक्रमणों से सुरक्षा करनी होगी, ताकि लोगों का लोकतांत्रिक मूल्यों और जीवन पद्धति पर पूर्ण विश्वास बना रहे। मजबूत राजनीतिक इच्छा शक्ति, स्वतंत्र लोकतांत्रिक संस्थाएं और हमारे सुसज्जित सुरक्षा बल राष्ट्र की सुरक्षा करते हैं और अपने सभी नागरिकों की सुरक्षा व्यवस्था भी बनाकर रखते हैं। उपयुक्त सभी तरह की सुरक्षाओं के साथ राष्ट्रीय सुरक्षा का निहितार्थ न केवल शारीरिक सुरक्षा है, बल्कि इसमें सामाजिक सुरक्षा, खाद्य सुरक्षा, आर्थिक सुरक्षा, स्वास्थ्य सुरक्षा, ज्ञान सुरक्षा, अंतरिक्ष सुरक्षा आदि भी समाहित होते हैं। राष्ट्रीय सुरक्षा के मूल अर्थ में सामाजिक स्थिरता, आर्थिक समृद्धि और एक शिक्षित समाज एवं श्रेष्ठ शिक्षा व्यवस्था निहित होती है। किसी भी देश और उसके नागरिकों का विकास कुछ प्रमुख कारकों पर निर्भर करता है, जैसे स्वास्थ्य, शिक्षा, समानता, रोजगार सृजन, धन सृजन, आर्थिक अवसर, प्रौद्योगिकी का उपयोग और राष्ट्र निर्माण में नागरिकों की भागीदारी। भारत एक समृद्ध राष्ट्र है, जो अत्यधिक ऊर्जावान, तेजस्वी, समृद्ध युवा शक्ति, भूमि एवं विज्ञान तथा विशाल संसाधनों से युक्त है। निश्चित रूप से भविष्य हमारा है। आज हम परिवर्तन के शिखर पर खड़े हैं और निकट भविष्य में विकासशील राष्ट्र से लेकर विकसित राष्ट्र के रूप में रूपांतरण के लिए तैयार हैं। शीघ्र ही भारत एक विकसित राष्ट्र बनने जा रहा है। आपके माता पिता विकासशील भारत के थे, लेकिन आपके बच्चे विकसित भारत के होंगे। भारत फिर से विश्व गुरु का स्थान हासिल करेगा। शिक्षा के द्वारा प्रौद्योगिकी का विकास होना इसका सबसे सशक्त आयाम है। शिक्षा प्रौद्योगिकी के द्वारा देश में आर्थिक विकास, वित्तीय सफलताएं, सुगम संचार तथा परिवहन के साथ इस जीवन में गुणात्मक सुधार आते हैं। प्रौद्योगिकी में निर्धनता और अशिक्षा को कम करने की क्षमता है। ऊर्जा क्षेत्र में हाल की तकनीकी सफलताएं महत्वपूर्ण हैं। सौर ऊर्जा के माध्यम से स्वच्छ ऊर्जा उत्पादन, लिथियम आयन बैटरी जो सामान्यतः इलेक्ट्रॉनिक और पर्यावरण इलेक्ट्रिक वाहनों में काम आती है, अब इसका उपयोग सैन्य और अंतरिक्ष के क्षेत्र में भी लोकप्रिय हो रहा है। 5G संचार नेटवर्क जो अधिक बैंडविड्थ प्रदान कर तीव्र गति से हमारा जीवन सफल और आसान बनाएगा। इंटरनेट ऑफ थिंग्स जो अन्य उपकरण और प्रणालियों के साथ डेटा जोड़ने और आदान प्रदान करने में काफी किफायती संसाधन होगा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, रोबोटिक्स, 3D प्रिंटिंग
आदि न केवल हमारे जीवन को बदलेंगे बल्कि धनोपार्जन में भी सहायक साबित होंगे। इन सभी विकासों के परिणाम स्वरूप आज प्रौद्योगिकी काफी किफायती हो चुकी है और इसने उत्पादकता में भी वृद्धि की है। आपसे मुझे ब्रह्मोस की अपार सफलता की कहानी साझा करने में हार्दिक प्रसन्नता होगी। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ब्रह्मोस दुनिया का सबसे तेज और सबसे घातक प्राथमिक आक्रामक शस्त्र है, जो भारतीय सशस्त्र बलों का सबसे शक्तिशाली सामरिक शस्त्र भी है। राष्ट्रीय सुरक्षा के दृष्टिकोण से भारत ने इस दुर्जेय और अद्वितीय हथियार को प्राथमिक शस्त्र के रूप में तैनात किया है। अब तक किसी अन्य देश ने ऐसे शक्तिशाली और बहुमुखी शस्त्र का डिजाइन और विकास नहीं किया है, जो ब्रह्मोस को विश्व स्तरीय बनाते हैं। इस दिशा में अभी तक हमारा कोई भी प्रतिस्पर्धी नहीं है। इस तकनीकी रूप से उन्नत सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल को भारतीय थल सेना, नौसेना और वायुसेना ने तैनात किया है। हमने इस मिसाइल को अपने रूसी सहयोगियों के साथ मिलकर भारत के रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन DRDO और रूस के NPOM मशीनोस्त्रोनिया के बीच संयुक्त उद्यम के रूप में विकसित किया है। भारत और रूस के सर्वश्रेष्ठ वैज्ञानिकों और इंजीनियरों ने इस अत्याधुनिक शस्त्र के लिए कई महत्वपूर्ण घटकों और प्रणालियों को विकसित करने में अहम योगदान दिया है। रक्षा के क्षेत्र में इस संयुक्त उद्यम ने भारत में एक मजबूत रक्षा तकनीकी तंत्र की स्थापना की है। संयुक्त उद्यम के अंतर्गत स्थापित विशाल मिसाइल औद्योगिक कंसोर्शियम में 200 से अधिक भारतीय रक्षा उद्योग शामिल हैं। इससे न केवल रोजगार सृजन हुआ है बल्कि यह भारत सरकार के मेक इन इंडिया और डिजाइन इन इंडिया का सबसे ज्वलंत उदाहरण बन गया है। सफलता की इस कहानी की निरंतरता भारत की सबसे महत्वपूर्ण महत्वाकांक्षा है, जो आने वाले समय में भारत को विश्व स्तरीय वैश्विक विनिर्माण केंद्र के रूप में स्थापित करेगी। ब्रह्मोस शस्त्र प्रणाली की तकनीकी श्रेष्ठता और अद्वितीय प्रतिष्ठा का प्रमुख कारण है हमने इसे अपने प्रतिभाशाली इंजीनियरों, तकनीशियनों और अन्य कर्मियों को सार्थक रूप से उत्पादन से जोड़ा है। ब्रह्मोस एरोस्पेस आज जिस सफलता की सीढ़ी पर खड़ा है उसको वैसा बनाने में बहुमूल्य प्रतिभाशाली तथा कौशल युक्त भारतीय वैज्ञानिकों का महत्वपूर्ण योगदान है। निसंदेह भारत के शस्त्रागार में ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल राष्ट्र की सुरक्षा के लिए एक प्रमुख शस्त्र बन चुकी है। ब्रह्मोस एरोस्पेस आज प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से 20,000 से अधिक व्यक्तियों को रोजगार प्रदान कर राष्ट्र निर्माण में योगदान दे रही है। भारत के शीर्षस्थ इंजीनियर और प्रौद्योगिकी संस्थाओं के सर्वश्रेष्ठ युवक युवतियों की भर्ती कर ब्रह्मोस संयुक्त उपक्रम उन्हें कार्यकुशलता के लिए आवश्यक तकनीक ज्ञान उत्कृष्ट कौशल तथा आवश्यक दक्षता प्रदान करती है। अत्यधिक कुशल और स्थायी रोजगार सृजन का स्रोत होने के अलावा हमने राष्ट्रीय वित्तीय समृद्धि के सृजन की दिशा में महत्वपूर्ण कार्य किया है। सन 1998 में मात्र 1100 करोड़ की पूंजी निवेश पर आज 40,000 करोड़ से ज्यादा मूल्य के शस्त्र व्यापार का लक्ष्य साकार किया है। इस तरह से हम राष्ट्र निर्माण और राष्ट्रीय विकास में महत्वपूर्ण योगदान दे रहे हैं। रोजगार सृजन में और राष्ट्रीय संपदा निर्माण के परिणाम स्वरूप ब्रह्मोस ने आत्मनिर्भर भारत के लिए अत्यधिक महत्वाकांक्षी कार्य किया है। राष्ट्र के सर्वांगीण विकास तथा सतत विकास में विज्ञान और तकनीकी की महत्वपूर्ण भूमिका और योगदान रहा है। यदि हम दुनिया के सभी विकसित देशों को देखें तो उन्नत तकनीक के व्यापक प्रयोग ने जीवन को न केवल सामान्य किया है बल्कि बेहतर जीवन शैली का भी निर्माण किया है। इससे आर्थिक समृद्धि और राष्ट्र निर्माण में जीवन शैली में उत्थान के साथ ही नागरिकों का जीवन भी खुशहाल किया है। हम मेरे विचार में अनुसंधान तथा विकास को राजस्व सृजन करने में प्रमुख भूमिका निभानी चाहिए। भारत ने स्वतंत्रता प्राप्ति के उपरांत अनुसंधान तथा विकास के क्षेत्र में अनुसंधान के लिए भारी निवेश किया है। अब
इन अनुसंधान और विकास संस्थानों के लिए नागरिकों के जीवन में समृद्धि के साथ साथ राष्ट्र के लिए राजस्व उत्पन्न करने का अवसर आ गया है। इसलिए आगामी वर्षों में भारत का आत्मनिर्भर भारत बनने का लक्ष्य मुख्य रूप से अपने विज्ञान और तकनीकी शक्ति समृद्धि और श्रेष्ठता से प्राप्त करना संभव होगा। एक संपन्न तथा समृद्ध भारत बनाने के लिए मुख्य घटक शिक्षा के अतिरिक्त और कोई रास्ता नहीं है, जो अंततः राष्ट्रीय सुरक्षा की दिशा में सच्चे अर्थों में सबसे प्रभावी कदम होगा। एक विकासशील राष्ट्र से एक विकसित राष्ट्र में परिवर्तन के लिए अत्यधिक प्रयत्न और सामूहिक प्रयासों की आवश्यकता है। देश में विकास, समृद्धि और समग्र सुरक्षा के साथ व्यापक रूप से उपलब्ध होने वाले अवसरों की अनुकूलता के लिए भारत की अत्यधिक ऊर्जावान युवा शक्ति, सरकार, संस्थान और अन्य सभी क्षेत्र तेजी से हो रहे इन परिवर्तनों के लिए तैयार हैं। राष्ट्रीय सुरक्षा में सभी नीतियां, विचार, कार्य और प्रयास सम्मिलित होंगे, जो अंततः एक मजबूत राष्ट्र के निर्माण में आने वाले बाधाओं को हराने के लिए समर्पित होंगे। वस्तुतः भारत को भविष्य के स्वर्णिम भारत में रूपांतरित करने के लिए हमें सही कौशल और ज्ञान के साथ उचित शिक्षा सुनिश्चित करनी होगी। राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए सही नीतियां, विचार, कार्य और प्रयास जरूरी हैं, जो अंततः एक सशक्त राष्ट्र निर्माण करेंगे। हमारे भूतपूर्व राष्ट्रपति और महान वैज्ञानिक डॉक्टर अब्दुल कलाम कहा करते थे, प्रत्येक शास्त्र अपने आप में अद्वितीय है। इसलिए मैं संकाय सदस्यों से आग्रह करूंगा कि वे प्रत्येक छात्र में सही प्रतिभा की पहचान करें और उनसे बेहतर परिणाम करने का प्रयास करें। इस अवसर पर मैं उन सभी अभिभावकों का अभिनंदन करता हूं, जिन्होंने अपने बच्चों के सपनों को साकार करने का हर संभव प्रयास किया है और कोई कसर नहीं छोड़ी है। भारत को सर्वाधिक सुरक्षित तथा सुशिक्षित राष्ट्र बनाने के लिए प्रयत्नशील उपस्थित सभी स्नातकों के भविष्य के लिए मैं हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं तथा उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं। जय विज्ञान, जय किसान, जय विज्ञान, जय अनुसंधान, जय हिंद, जय भारत। मैं माननीय कुलाधिपति महोदय से सविनय अनुरोध करता हूं कि वे अपना आशीर्वचन प्रदान करने की कृपा करें। डॉक्टर सुधीर कुमार मिश्र जी, विशिष्ट वैज्ञानिक और महानिदेशक ब्रह्मोस रक्षा अनुसंधान और विकास संस्थान रक्षा मंत्रालय भारत सरकार, विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर अमेरिका सिंह जी, विश्वविद्यालय प्रबंध मंडल और अकादमिक परिषद के सदस्यगण, समस्त अधिष्ठातागण, संकाय सदस्यगण, सम्माननीय अतिथिगण, दीक्षांत समारोह में भाग ले रहे पदक और उपाधि प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों, उनके अभिभावकगण, भाई और बहनों, आज के इस दीक्षांत समारोह में आप सभी को मैं हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं देता हूं। इस दीक्षांत समारोह में मुझे बड़ी प्रसन्नता हुई, सर्वाधिक पदक छात्राओं ने प्राप्त किया है। छात्रों को भी उन दिशा में आगे बढ़ने की आवश्यकता है और छात्राओं का अधिकाधिक पदक प्राप्त करना निश्चित रूप से भारत के लिए बड़ा ही शुभ संकेत है, बहुत अच्छा संकेत है। मैं इन सब लोगों के जिन्होंने पदक प्राप्त किया है उनके उज्जवल भविष्य की कामना कर रहा हूं। दीक्षांत शब्द का गहरा अर्थ है, दीक्षांत यानी शिक्षित, जिसने शिक्षा प्राप्त कर ली है। दीक्षांत विद्यार्थी का एक तरह से नव जीवन है। अर्जित शिक्षा
और संस्कारों से विद्यार्थी, इससे नए कार्य की एक तरह से समाज और अपने हित में शुरुआत करता है। एक तरह से दीक्षा नई शुरुआत है। मैं ये मानता हूं कि विद्यार्थी शिक्षा प्राप्त करने के बाद जीवन जीने की नई शुरुआत ही तो करता है। इस दृष्टि से आज के इस दीक्षांत समारोह का विशेष महत्व है। जो कुछ विद्यार्थियों ने शिक्षा के अंतर्गत जीवन में अर्जित किया है, उसका व्यापक समाज, देश और विश्व मानवता के लिए अर्थपूर्ण उपयोग जरूरी है। इसलिए आज उपाधि प्राप्त कर रहे सभी विद्यार्थियों से मैं यह उम्मीद करता हूं कि वे अपने व्यावहारिक जीवन में, अपने समाज और देश में व्याप्त विषमताओं, कुरीतियों को पाटने की दिशा में अपने सीखे हुए ज्ञान का सदुपयोग करेंगे। मुझे यह जानकर सुखद लग रहा है कि मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय ने भारतीय संविधान के महत्व को समझते हुए मेरी मंशा के अनुरूप अपने यहाँ संविधान वाटिका का निर्माण किया है, निर्माण के लिए शिलान्यास किया है। यह संविधान उद्यान बहुरंगी पुष्पों, वृक्ष लताओं आग से सुशोभित हो, साथ ही अपनी सुंदरता के साथ साथ संविधान के प्रति विद्यार्थियों को निरंतर जागरूक कर उन्हें देश के प्रति अपने कर्तव्यों का भान कराते हुए उनमें विविधता में एकता के मंत्र को जागृत करता रहेगा। हमारा संविधान भारतीय संस्कृति का एक तरह से जीवन दर्शन है। देश के समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा, समता प्राप्त करने और सम्य व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता सुनिश्चित करने वाली बंधुता के लिए कृत संकल्प हमारे संविधान से नई पीढ़ी सदा जुड़ी रहे, इसी सोच से मैंने प्रदेश भर के विश्वविद्यालयों में संविधान वाटिका की स्थापना की शुरुआत की पहल की है। संविधान लोकतांत्रिक मूल्यों में विश्वास का मूल मंत्र है। विश्वविद्यालय शिक्षा में इससे विद्यार्थियों की निकटता इसलिए भी मैं जरूरी समझता हूं कि इससे वे देश के जिम्मेदार नागरिक के रूप में और अधिक प्रभावी भूमिका निभा सकेंगे। विश्वविद्यालय शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य विद्यार्थियों को अपने देश के प्रति और समाज के प्रति जागरूक करना भी है। जो कुछ पढ़ा गया है उसका व्यापक वर्ग के लिए उपयोग कैसे हो, इसे उन्हें अब दीक्षांत के बाद सुनिश्चित करना है। मेरा व्यक्तिगत यह मानना है कि विद्यार्थी किसी भी देश और समाज का प्रकाश पुंज है। उनके पास वह आलोक है जिसे पूरा संसार वे प्रकाशित कर सकते हैं। इसलिए मैं आज उपाधि प्राप्त करने वाले सभी विद्यार्थियों का आह्वान करता हूं कि वे अपने अर्जित ज्ञान का अधिकाधिक उपयोग राष्ट्र हित में करें। स्वामी विवेकानंद ने कभी कहा था कि असली शिक्षा वह है जिससे मनुष्य की शक्तियों का विकास हो। शिक्षा शब्द को रटना मात्र नहीं है, यह व्यक्ति की मानसिक शक्तियों का ऐसा विकास है जिससे वह आजादी से कुछ तय कर सके। मेरा भी यही मानना है कि रटन विद्या व्यक्ति को जीवन में आगे नहीं बढ़ा सकती। शिक्षा वही उपयोगी है जिससे व्यक्ति स्थितियों परिस्थितियों को पहचानते हुए भले बुरे की पहचान कर सके। यही विद्या उपादेयी है जो अपने लिए ही नहीं संपूर्ण समाज के हित के लिए कार्य करने के लिए हमें प्रेरित कर सके। मेवाड़ शौर्य और बलिदान की धरा, यहां के राणा कुंभा महान योद्धा ही नहीं थे बल्कि विद्या अनुरागी
संगीतज्ञ और क्रांतिकारी भी थे। गौरी शंकर ओझा जी के लिखे मेवाड़ के इतिहास को मैंने बेहद रुचि से पढ़ा। उसी से मैंने महाराणा कुंभा के समय में बने दुर्ग मंदिर और तालाबों से मेवाड़ की संस्कृति और संपन्नता को गहरे से अनुभूत किया। महाराणा कुंभा के शिल्पानुराग वैदुष्य और व्यक्तित्व ने मुझे गहरे तौर पर प्रभावित किया है। नाट्यशास्त्र के ज्ञाता होने के साथ ही वीणा वादन में भी वह कुशल थे। मैंने कई पढ़ा है कि अपनी पुत्री रमाबाई के विवाह स्थल के लिए चित्तौड़ दुर्ग में उन्होंने ही श्रृंगार चौड़ी का निर्माण कराया तथा चित्तौड़ दुर्ग में ही विष्णु को समर्पित कुंभ श्याम जी मंदिर भी उन्होंने बनवाया। आज इस अवसर पर मेरा विश्वविद्यालय के आचार्यों से आग्रह है कि भारतीय शिल्प कला और स्थापत्य के साथ ही संगीत में महाराणा कुंभा की जो देन रही है उस पर शोध और अनुसंधान से नई पीढ़ी में ज्ञान के नवीन संस्कार के लिए भी कार्य किया जाए। नई शिक्षा नीति में विद्यार्थियों द्वारा लिए गए विषयों के साथ ही कलाओं पर पढ़ने के भी अवसर की व्यवस्था की गई। नई शिक्षा नीति में भारतीय संस्कृति और ज्ञान के अधिकाधिक प्रसार के लिए यह बेहद महत्वपूर्ण पहल है। सुखाड़िया विश्वविद्यालय ने नवीन पाठ्यक्रमों को प्रारंभ करने के साथ ही विद्यार्थियों के विकास के लिए महत्वपूर्ण कदम उठाए। इसी कड़ी में महाराणा कुंभा के कलाओं के योगदान को दृष्टिगत रखते हुए भारतीय शिल्प शास्त्र संगीत के प्राचीन ग्रंथों और स्थापत्य कला से जुड़े ज्ञान पर शोध और अनुसंधान के लिए भी कार्य करने की जरूरत महसूस करता हूं। मेरा इस अवसर पर विश्वविद्यालयों से यह भी आग्रह है कि वे आधुनिक ज्ञान विज्ञान और प्रौद्योगिकी से जुड़े समाज उपयोगी विषयों का पाठ्यक्रम अंग्रेजी के साथ साथ हिंदी में भी तैयार करें। राष्ट्रभाषा में ज्ञान विज्ञान और संस्कृत के से जुड़ी शिक्षा यदि विद्यार्थियों में अधिकाधिक पहुंचती है तो उसका दूरगामी लाभ देश की धरोहर संरक्षण में भी निरंतर हो सकता है। उदयपुर झीलों और पहाड़ों की सुंदर नगरी, यहाँ का जल स्थापत्य भी देश विदेश में अपनी अलग पहचान रखता है। खूबसूरत महलों मंदिरों के साथ ही वर्षा जल संरक्षण के लिए बनाए गए झीलों से वर्ष पर्यंत यहाँ हरियाली रहती है। मेरा विश्वविद्यालय से आग्रह है कि पहाड़ियों में वर्षा जल संरक्षण के लिए भी ये जो जतन हमारे पुरखों ने किए हैं उनके अध्ययन को बढ़ाया जाए। वर्षा जल संरक्षण के लिए बनी झीलों तालाबों के साथ ही जल स्थापत्य पर शोध और अनुसंधान के भी ऐसे मौलिक कार्य किए जाने चाहिए जिनका बड़े स्तर पर लाभ बाद में समाज को मिल सके। मेरी स्पष्ट मान्यता है कि शोध और अनुसंधान जिसके बारे में डॉक्टर सुधीर मिश्र जी ने बड़ा जोर दिया है, शोध और अनुसंधान के ऊपर, शोध और अनुसंधान में नवाचार जरूरी है। ऐसे विषयों पर ही शोध अनुसंधान होने चाहिए जिनका लाभ बाद में व्यापक समाज को मिल सके। संस्कृत को मैं भारतीय संस्कृत का मूल मानता हूं। इस अवसर पर मेरा यह भी अनुरोध है कि संस्कृत के ऐसे ग्रंथों को सूचीबद्ध किया जाए जिनमें हमारी सांस्कृतिक परंपराओं कलाओं ज्ञान विज्ञान और आयुर्वेद से जुड़ी महत्वपूर्ण सामग्री है। ऐसे ग्रंथों का विश्वविद्यालय अपने स्तर पर हिंदी और अंग्रेजी में अनुवाद और व्याख्या कराए। मुझे ज्ञात है कि अभी भी हमारी बहुत सारी ज्ञान धरोहर संस्कृत ग्रंथों में पुस्तकालयों में सुरक्षित है। उसे बाहर लाकर उसका नई पीढ़ी के लिए उपयोग किया जाना चाहिए। उसके लिए विश्वविद्यालय कार्य करे। मेरा यह मानना है
कि हमारे शैक्षणिक मूल्य, हमारे जीवन पद्धति और विश्व कल्याण की मानवतावादी परंपराओं के वाहक। शिक्षा में मानवीय जीवन की संवेदना, करुणा, तप, उदारता, परस्पर विश्वास, सद्भाव, समन्वय की भावना के साथ ही जन उपयोगी सोच से कार्य की भावना बहुत अधिक जरूरी है। नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति सार्वभौम भारतीय ज्ञान और विज्ञान को सतत विकास की मूल प्रेरणा के साथ संबंधित करने वाली है। यह ज्ञान आधारित समाज के निर्माण के साथ विद्यार्थी केंद्रित है, छात्र केंद्रित है। इसलिए इसके जरिए हमारी संस्कृति और ज्ञान विज्ञान के आलोक का अधिकाधिक प्रसार जरूरी है। तेजी से बदलते वैज्ञानिक युग में हमें वैश्विक मानकों के साथ चलना पड़ेगा, परंतु इस बात को भी ध्यान में रखना जरूरी है कि वैश्वीकरण से हमारी संस्कृति का किसी स्तर पर नुकसान नहीं हो। इसलिए मेरे ऊंचे आदर्श इसलिए ऐसे ऊंचे आदर्श और मानदंडों की स्थापना की जानी चाहिए जो दूसरों को हमारे समान चलने के लिए प्रेरित और प्रोत्साहित करे। मेरा यह मानना है कि नई शिक्षा नीति ऐसे ही आदर्श और मानदंड अपनाने वाली है। मुझे यह जानकर प्रसन्नता है कि मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय ने नई शिक्षा नीति के क्रियान्वयन की दिशा में महत्वपूर्ण पहल की है और इसके प्रचार प्रसार को लेकर महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण शिक्षा परिषद के साथ मिलकर कीर्तिमान बनाया। जब हम किसी ज्ञान के विशेष अनुशासन को अपेक्षित संरक्षण पोषण और विकास का अवसर प्रदान करते हैं, संसाधनों से उसको प्रोत्साहन देते हैं, तो कालांतर में पट वृक्ष की शाखाओं की भार उस अनुशासन के कई आयाम अपना स्वतंत्र अस्तित्व और विस्तार प्राप्त कर लेते हैं। विश्वविद्यालय का अभिप्राय ही यह है कि यहाँ समस्त विद्याओं के अध्ययन और अनुशीलन की सुविधा मौजूद हो। विश्वविद्यालय में भी शिक्षक हमारे भौगोलिक वैश्विक विस्तार के साथ संपूर्णता और समग्रता का भी बोध करा पाए, जहां आने वाला प्रत्येक ज्ञान पिपासु तृप्त और आनंदित होता है। मेरा यह मानना है कि शिक्षा में बोझिलता नहीं होनी चाहिए। विद्यार्थी सहज रोचक ढंग से गहन ज्ञान भी ग्रहण कर सके, ऐसी शिक्षा व्यवस्था का मैं सदा से ही पक्षधर रहा हूं। मुझे बताया गया है कि प्रदेश के उच्च शिक्षा जगत में राज्य सरकार द्वारा इस संबंध में आनंदम योजना को प्रोत्साहित करते हुए कार्य किया जा रहा है और उसके तहत विद्यार्थियों के व्यक्तित्व में नैतिक और चारित्रिक गुणों को पोषित किया जा रहा है। मुझे यह जानकर हार्दिक प्रसन्नता है कि आपका विश्वविद्यालय अपने संबद्ध और संगठित महाविद्यालयों के साथ इस योजना के क्रियान्वयन में भी अग्रसर है। यह बहुत सुखद है। मैं इसकी तहे दिल से सराहना करता हूं, प्रशंसा करता हूं। विश्वविद्यालय ज्ञान का प्रकाश फैलाने वाले आलोक भी है। यही से ज्ञान का प्रकाश विद्यार्थियों के जरिए चौंगो फैलता है। विश्वविद्यालय के आचार्य इस आलोक के संवाहक होते हैं। आचार का अर्थ ही है जो अपने आचरण से आदर्श की स्थापना करे। हमारे यहां कहा गया शास्त्र प्रयोजनम तत्व दर्शनम, अर्थात ज्ञान का उद्देश्य सत्य को जानना है। आचार शास्त्रों के ज्ञान के सत्य को अपने विद्यार्थियों में संप्रेषित करे, तभी उसकी सार्थकता है। काशी हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक पंडित मदन मोहन मालवीय जी ने जब उस महान शिक्षण संस्थान की स्थापना की तब कहा था कि जीवन और प्रकाश का यह जो केंद्र स्थापित होने जा रहा है, उससे न केवल ऐसे विद्यार्थी निकलेंगे जो बुद्धि में विश्व के अन्य भागों के शीर्ष छात्रों के समान होंगे, वरन
जो सदाचारपूर्ण जीवन वन करेंगे, अपने देश से श्रेय करने में भी प्रशिक्षित होंगे। मैं इस दीक्षांत समारोह में आज मारवी जी के इन शब्दों को दोहराते हुए कहना चाहता हूं कि सभी विश्वविद्यालय शेष शिक्षा का शेष शिक्षा प्राप्त छात्र ही तैयार नहीं करें, बल्कि ऐसे भावी नागरिक भी समाज को दें जो अपने ज्ञान का उपयोग देश की समृद्धि और संपन्नता में करने के लिए प्रतिबद्ध हो। मालवीय जी की इस वाक्य को चरितार्थ करने का प्रयास किया जाए। 25 दिसंबर मालवीय जी की मालवीय जी का जन्मदिन भी है और ऐसे अवसर पर अगर इसको हमने आचरण व्यवहार में लाने का प्रयास किया तो सही माने में कहा जाएगा कि हमने मालवीय जी के प्रति सच्ची श्रद्धांजलि अर्पित की है। इस अवसर पर मैं आज उपाधि व पदक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों, उनके माता पिता, अभिभावकों और शिक्षकों को पुनः बधाई देता हूं और आशा करता हूं कि वे इस दीक्षांत समारोह को शिक्षा की समाप्ति नहीं मानते हुए निरंतर विद्या अर्जन और सीखने की प्रक्रिया को जारी रखते अपने सीखे हुए ज्ञान का समाज के हित में उपयोग करेंगे। पुनः मैं सभी को शुभकामना देता हूं। आप सभी का आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद। धन्यवाद महोदय। माननीय कुलाधिपति महोदय, आपसे प्रार्थना है कि आप दीक्षांत समारोह का समापन करने की अनुमति प्रदान करें। मेरी अनुमति है। मैं विश्वविद्यालय के कुल सचिव श्री सुरेश कुमार जैन से अनुरोध करती हूं कि वे धन्यवाद ज्ञापित करें। मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय के 28वें दीक्षांत समारोह को अपने गरिमामय सानिध्य और उपस्थिति से कृतार्थ करने वाले माननीय राज्यपाल एवं कुलाधिपति महोदय श्रीमान सुधीर कुमार मिश्रा जी, माननीय कुलपति महोदय, प्रबंध मंडल और एकेडमिक काउंसिल के सम्मानित सदस्यगण, विश्वविद्यालय परिवार के सभी शिक्षकगण, शैक्षणिक साथी, विद्यार्थीगण और उनके अभिभावक, मीडियाकर्मी और इस समारोह में प्रत्यक्ष परोक्ष रूप से जुड़े सभी महानुभाव, आप सभी के प्रति विश्वविद्यालय की ओर से मैं विनम्र कृतज्ञता एवं हार्दिक आभार ज्ञापित करता हूँ। सदन में उपस्थित सभी से अनुरोध है कि वे कृपया राष्ट्रगान हेतु अपने स्थान पर खड़े हो जाएं। अकादमिक शोभा यात्रा माननीय कुलपति महोदय की अगुवाई में सदन से विपरीत क्रम में प्रस्थान करेगी। सभी उपस्थित महानुभावों से निवेदन है कि वे अकादमिक
कृपया अपने स्थान पर खड़े रहें एवं सहयोग करें।